Hey, what's up guys, it's Dipesh, and in this video I'm going to show you how you can create your own virtual assistant with just 4 or 5 lines of Python code. And in this video I'm going to build a virtual assistant which is not only fast, accurate and easy to understand. It's also having an intelligence. It uses deep learning and machine learning algorithm to make decisions. It understands natural languages. Because in Jarvis AI, inside server we have put lots of AI ML algorithm to make decisions for you. Well, if you want to create a virtual assistant, then this video is for you guys. Before proceed, I would like to request you to please turn on subtitle for this video. If you don't understand anything, that will gonna help you. Now, first of all, let me tell you content of this video. Well, this video we will talk about like why I have created Jarvis AI, what is Jarvis AI, and what are the official link where you can contact me. Where you can contribute in Jarvis AI, where is code repository hosted and everything. And I'm going to also show you some advanced uses of Jarvis AI. So if you really want to understand full and advanced and everything about Jarvis AI, you must watch this video till very end. So let's start with what is Jarvis AI. Well, Jarvis AI is a Python model which I have created 1 year back. And ek saal pehle jo video bhi upload kiya tha maine like on YouTube, that video has got 190k views. And people around the globe is using Jarvis AI. I got 169 stars on GitHub itself. And everyone is requesting like this project ko alive rakho, iske naye updates lao, naye features lao. So since last 2 months I was working on that. So 2 or 3 months. So that's why I haven't got chance to upload any videos on my channel, because I was working on the coding part of Jarvis AI 4.0. And yesterday I released Jarvis AI 4.0, which is very fast, accurate, and anyone can install even on their system. Even unka low end system bhi ho to bhi wo Jarvis AI ko chala sakte, because lots of high end processing part jo bhi tha unko coding wala part usko humne server pe move kiya hai. Now people just need to install a upar wala package jo rehta hai Jarvis AI ko unke system mein, and most of the computation power jo bhi consume hoga server pe hoga. So that's why it is lighter and more accurate this time. Now let me talk about why I have created this Jarvis AI. Well, Jarvis AI maine isliye banaya, like, you know, Iron Man wala fan and all. And this is actually my sole dream project. And I always wanted to create something like this kind of virtual assistant wala thing. So that's why mere college mein bhi maine minor project, major project mein virtual assistant nahi banaya tha. Toto virtual assistant rakha tha uska naam. And well, wo itna capable nahi tha itni sari cheeze karne layak. But jo yahan pe humne virtual assistant banaya hai Jarvis AI, वो काफ़ी पावरफुल है मेरे कॉलेज वाले से. वेल, सिंस मैं कॉलेज पास आउट, मेरे 3 से 4 साल हो चुके हैं. नाउ आई नो ऑल द टेक्नोलॉजीज, टूल, एल्गोरिथम, एमएल वाला सारा चीज़, कि हाउ वी कैन क्रिएट एक्चुअल वर्चुअल असिस्टेंट विच यूज ऑटोमेटिक स्पीच रिकॉग्निशन, एनएलपी एंड एवरीथिंग. सो आई हैव दैट आइडिया एंड एवरीथिंग इन माई नॉलेज बेस. सो नाउ आई कैन क्रिएट. सो लास्ट ईयर मैंने जार्विस एआई का पहला वर्जन रिलीज किया था. उसका एक यूट्यूब वीडियो रिलीज किया जिसमें काफ़ी अच्छे व्यूज वगैरह आया था, लोगों ने अप्रिशिएट किया था. काफ़ी लोगों ने गिटहब पर फॉक किया, स्टार दिए है, एंड पीपल अराउंड द ग्लोब इज यूजिंग. बहुत सारे लोगों ने इंस्टा पे डीएम भी किया मुझे उसके रिगार्डिंग. सो आई थॉट कि लाइक इसको, इस प्रोजेक्ट को हम अलाइव रखते हैं. एंड इस प्रोजेक्ट को अलाइव रखने के लिए गाइस मुझे आप लोगों की सपोर्ट की जरूरत पड़ेगी. लाइक वाई आई नीड योर सपोर्ट टू लाइक वेयर आई नीड योर सपोर्ट टू होस्ट दिस प्रोजेक्ट, होस्ट सर्वर्स ऑफ जार्विस एआई, होस्ट एपीआईस एंड एवरीथिंग. आई नीड योर सपोर्ट. इफ यू वॉन्ट यू कैन कॉन्ट्रीब्यूट in the link in the description, so that I can pay the domain prices, I can pay the server prices, everything, server cost basically. So you can help me with that. Let's talk about some of the official links of Jarvis. Well, Jarvis AI ka koi sa bhi aapko latest version install karna ho to uske liye aap PyPy ki official website pe ja sakte ho. Yahan pe iska aapko hamesha latest version updated dekhne ko mil jayega. Yahan se ja ke aap pip install Jarvis AI se sabse latest version install kar sakte ho. Well, Jarvis AI ki official website pe ja ke aap iske documentation, installation guide wagaira ke bare mein pad sakte ho. And yahan pe aap login sign up karne ke baad agar aap apki profile pe jate ho to wahan pe aap apki profile ko manage kar sakte ho. And sath hi sath aap उससे आप यहाँ पे आपको जो एपीआई की लगने वाली उस एपीआई की को यहाँ से आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो आपके कोडिंग में. वेल, इसके बारे में हम डिटेल में बाद में बात करेंगे. देन उसके बाद ये गिटहब का ऑफिशियल पेज है जहाँ पे जार्विस एआई का रेपो होस्टेड है. एंड यहाँ पे जाके भी आप इसके डॉक्यूमेंटेशन को और अच्छे वे में पढ़ सकते हो, क्योंकि पाई पे कुछ चीज़ें मिसिंग होती है. एंड यहाँ पे आप मोर डिटेल में सारी चीज़ें पढ़ सकते हो. एंड आप यहाँ पे डोनेशन वाले लिंक पे जाकर डोनेट भी कर सकते हो, प्रोजेक्ट को सपोर्ट कर सकते हो. एनी वे, मीडियम के ऊपर मैंने आर्टिकल भी लिख दिया. इफ़ यू आर मोर लाइक अ रीडर,
guy who don't love to watch videos, video tutorial, then you can also go to this link, you can go through this Medium article and you can read about JarvisAI 4.0. So these are the basic thing about JarvisAI. Well guys, आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप लोग डोनेट वगैरह नहीं कर सकते, सपोर्ट नहीं दिखा सकते, तो एटलीस्ट यू कैन सब्सक्राइब मी ऑन यूट्यूब सो दैट I get a motivation to create new videos for you guys, and I can keep this project alive in future. If you let's talk about features of JarvisAI. What you can do with the JarvisAI 4.0? Well, JarvisAI में आप time date तो पूछ ही सकते हो. JarvisAI को आप बोल सकते हो joke सुनाओ, news बताओ, weather क्या है, किसी topic के बारे में उससे पूछ सकते हो. Apart from that, किसी video को आप play करने को बोल सकते हो YouTube पे, किसी website को open करने बोल सकते हो, email send कर सकते हो, message send कर सकते हो, greetings कर सकते हो, conversation कर सकते हो. आप JarvisAI को आपका screen laptop वगैरह का screenshot लेने बोल सकते हो, photo click करने को बोल सकते हो, internet speed check करने को बोल सकते हो आप JarvisAI को. आप YouTube पे video download कर सकते हो, COVID cases की जानकारी ले सकते हो, and YouTube आप JarvisAI को बोल भी सकते हो कि play games. And हाँ, इसमें कोई ऐसा डेफिनेट आपको कोई डायरेक्ट कोई पर्टिकुलर कमांड नहीं देना. यू नो नीड टू पास एनी काइंड ऑफ पर्टिकुलर कमांड लाइक व्हाट इज द डेट टुडे. यू कैन आस्क व्हाट्स द डेट टुडे, बिकॉज JarvisAI अंडरस्टैंड योर नेचुरल लैंग्वेज. यू कैन से टेल मी जॉब, और यू कैन से मेक मी लॉफ. JarvisAI अंडरस्टैंड लाइक योर इंटेंट इज टू आस्किंग फॉर जॉब और मेकिंग यू लॉफ. सो दैट काइंड ऑफ इंटेलिजेंस वी हैव पुट इन JarvisAI. So none, there are no other assistant or no other virtual assistant project is there which is having this kind of potential. So basically it understands natural language. You don't need to pass any specific command. You can just pass any English text, English words, English sentences, and JarvisAI will understand what you want to do. These are the basically features of the JarvisAI 4.0. Apart from that, agar aapko isme kuch extra features add karna, like इफ यू फाउंड कि कुछ फीचर्स इसमें मिसिंग है, समटाइम्स आपने कुछ खुद का कुछ कोड लिखा, खुद का कुछ फंक्शन लिखा, उसको भी आप JarvisAI में इंटीग्रेट कर सकते हो. कैसे, मैं आपको वीडियो में कोडिंग में बताऊंगा आगे. वेल नाउ बिफोर प्रोसीड लेट मी टॉक अबाउट आर्किटेक्चर ऑफ JarvisAI. वेल दिस इज द आर्किटेक्चर ऑफ JarvisAI. यहाँ पे देख सकते हो आप, एक यूजर है. यूजर बेसिकली जो हम होंगे, हम हमारे स्क्रिप्ट से बेसिकली इंटरेक्ट करेंगे, एंड स्क्रिप्ट में जो भी कोड लिखा है वो बेसिकली कैसे काम करता है मैं उसके ऊपर एक ओवरव्यू देता हूँ. वेल हम JarvisAI को आइदर बाय वॉइस और आइदर बाय टेक्स्ट इनपुट पास कर सकते हैं, एंड दैट इनपुट इज प्रोसेस बाय एस ऑटोमेटिक स्पीच रिकॉग्निशन मॉडल और नॉर्मल टेक्स्ट NLP मॉडल. एंड यहाँ पर प्री प्रोसेसिंग होता है उस टेक्स्ट का, आपके इनपुट का, एंड उसको एज अ फॉर्म ऑफ टेक्स्ट हम API में सेंड करते हैं JarvisAI के. एंड JarvisAI के जो सर्वर में उस क्वेरी को एनालाइज करके उसमें से उसका इंटेंट पता किया जाता है, लाइक व्हाट इज द इंटेंट ऑफ योर क्वेरी. लाइक आप पूछ रहे हो व्हाट इज द टाइम, तो JarvisAI का जो ब्रेन है वो एनालाइज करता है कि ये बंदा टाइम पूछ रहा है, एंड आई हैव टू रिस्पॉन्ड बैक टाइम. मतलब टाइम तो बेसिकली आपके सिस्टम में होता है, बट कुछ ऐसे हाई एंड टास्क होते हैं, व्हाट इज द डेट टू डेट, दैट इंटेंट JarvisAI का जो रहता है वो ब्रेन फाइंड करता है. देन इंटेंट एनालाइज होने के बाद हम उसको JarvisAI के स्किल सेट से निकालते हैं. JarvisAI का जो एक्सटर्नल API अगर कुछ कॉल करनी पड़ता है, JarvisAI इंटरनली एक्सटर्नल API कॉल करता है. देन कुछ कोड DB वगैरह से फेच करना हो तो DB से भी फेच करता है, डेटा फेच करके जो भी रहता है आपको एज अ रिस्पॉन्स, एज ए एक्सटर्नेबल डेटा आपको रिटर्न करता है. वो डेटा क्या होता है, डेटा आपके सर्वर, आपके लोकल सिस्टम में वापस आता है, एंड उस डेटा को आइदर बाय टेक्स्ट टू स्पीच, अगर आप स्पीच वाला यूज कर रहे हो आउटपुट की एज अ फॉर्म ऑफ साउंड आपको आउटपुट मिले, तो उसके थ्रू प्रोसेस होता है या फिर आपके कंसोल पर प्रिंट होता है. तो इस तरह का JarvisAI का आर्किटेक्चर है. मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आप कॉन्ट्रीब्यूट करना चाहते हो JarvisAI में, तो ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल रहेगी. वेल JarvisAI के हमने आर्किटेक्चर वगैरह के ऊपर सब चीज़ों के ऊपर बात कर लिया, अब हम बात करते हैं JarvisAI के कोड के बारे में. इसमें कोड कैसे लिखना, वेल फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू ओपन चॉइस ऑफ योर एडिटर, वॉट एवर यू वॉन्ट, VS कोड, पाइचाम, या फिर नोटपैड खोल लो. आपको क्या कोड लिखना है वो मैं आपको बताता हूँ. वेल बेसिकली यू नीड ओनली 4 or 3 लाइन्स ऑफ कोड टू मेक इट रन सक्सेसफुली, बट आपको कुछ एडवांस फीचर भी बताने वाला हो तो उसको आप देख लो. फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू इंस्टॉल JarvisAI. सो टू इंस्टॉल JarvisAI यू कैन टाइप पिप इंस्टॉल JarvisAI, दैट्स इट. आप इतना टाइप करोगे तो आपके लैपटॉप, आपके सिस्टम में JarvisAI का लेटेस्ट वर्जन इंस्टॉल हो जाएगा. वाइल इंस्टॉलेशन आपको कुछ प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती है, लाइक पाई ऑडियो मॉड्यूल नॉट फाउंड, या फिर कुछ दूसरी चीज़ें लाइक कुछ अदर पैकेजेस नॉट फाउंड, कुछ अदर पैकेजेस सपोर्ट नहीं कर रहा. अगर आप लिनक्स यूज़ कर रहे हो तो आपको पाई ऑडियो के को इंस्टॉल करने के कुछ अलग तरीके हैं. तो कुछ जो बेसिक FAQs है या फिर कुछ जो आपको डाउट्स आ सकते हो उसको मैंने यहाँ पे ऑप्शनल स्टेप में मेंशन किया है, उसे जाके जरूर देख लेना. macOS के लिए कुछ अलग डिपेंडेंसीज हो सकती है, लिनक्स के लिए कुछ और. मोस्टली मैंने विंडोज़ के साथ सारे फीचर टेस्ट किए तो एवरीथिंग इज़ वर्किंग वेरी फाइन.
एंड आपके पाइथन के वर्जन एंड दूसरी चीज़ों के ऊपर डिपेंड कर सकती है, कुछ चीज़ें आपको प्रॉपरली इंस्टॉल करना होगा। वेल आपने जैसे जार्विस एआई को सक्सेसफुली इंस्टॉल कर लिया होगा, यू नीड टू ओपन योर कोडिंग वाला फाइल एंड यू हैव टू टाइप इम्पोर्ट जार्विस एआई, देन फ्रॉम जार्विस एआई इम्पोर्ट इनपुट मेथड एंड आउटपुट मेथड, दो तरह के मेथड आपको इम्पोर्ट करने हैं। देन बेसिकली इफ यू वॉन्ट यू कैन क्रिएट एनी कस्टम फंक्शन, एनी फंक्शन यू वॉन्ट फंक्शन, द रिटर्न स्टेटमेंट इज ऑप्शनल, इफ यू वॉन्ट टू रिटर्न समथिंग यू कैन पास एनी टेक्स्ट हियर, दैट टेक्स्ट विल बी प्रिंटेड ऑन स्क्रीन और आइदर इट विल बी प्रोड्यूस एज अ साउंड और इट विल बी कन्वर्टेड इन टू टेक्स्ट टू स्पीच, सो द रिटर्न स्टेटमेंट इज कम्प्लीटली ऑप्शनल, और यू कैन ऑल्सो परफॉर्म सम काइंड ऑफ एक्शन हियर लाइक वेबसाइट ओपन कर दो और वॉट एवर यू वॉन्ट, एंड हियर यू टू पास वन आर्ग्यूमेंट नेम फीचर कमांड, दिस कमांड विल रिस्पॉन्सिबल फॉर फायरिंग अप दिस फंक्शन, so that's a completely optional function, if you want to add some custom function you can do that, otherwise just skip this. Okay, now you need to create a object of Jarvis AI. To create Jarvis object of Jarvis AI, you can do jarvisai.jarvisai, then you need to pass few parameters here. Let me explain these parameters. First of all, you need to pass an input method. What kind of input method you want? You can pass basically yahan pe, basically you can pass text input, voice input Google API or voice input, deep speech streaming. Well, text input se kya hota ki, well, text input is responsible for aapke screen mein aapko input dena hoga either by text. Jo aapka voice input by Google API hai, it is very fast and very accurate. And I recommend you to use voice input by Google API because एक्चुअली ये पेड है, पेड मतलब नहीं, ये 60 मिनट का गूगल खुद की तरफ से फ्री देता है। इफ यू वॉन्ट टू रीड अबाउट पेड सर्विसेज ऑफ द स्पीच टू टेक रिकॉग्निशन, यू कैन गो टू गूगल्स ऑफिशियल पेज एंड यू कैन गेट योर API की, यू नीड टू बाई योर API की 60 मिनट के लिए, ये आपको API की जो रहती पर डे फ्री मिलती है, उसके बाद आपको पैसे देने पड़ेगा। अदरवाइज यू कैन यूज ऑल्सो वॉइस इनपुट डीप स्पीच स्ट्रीमिंग, डीप स्पीच स्ट्रीमिंग वाला भी आप यूज कर सकते हो, बट इट्स नॉट वेरी एक्यूरेट, इट्स काइंड ऑफ बगी I would say, but because everyone is having a different accent, so thoda depend kar sakta. So what I recommend you can just simply use voice input Google API. Then you need to pass output method. Output method mein do hi choice hai, voice output or text output. So for timing, I have put here voice output. Now next thing is backend text TTS API. Now there are two kind of APIs you can put here. PyTTS X3 और GTTS, सो दो काइंड ऑफ मॉड्यूल है जो रिस्पॉन्सिबल है एज वॉइस आउटपुट प्रोड्यूस करने के लिए, आप कुछ भी यूज करो आपकी मर्जी, मैं रिकमेंड करता हूँ PyTTS X3 को यूज करो। देन हियर यू नीड टू पास API की क्या होती है, API की यू कैन गेट फ्रॉम ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ जार्विस एआई, यू कैन लॉग इन हियर एंड वंस यू लॉग इन यू कैन जस्ट कॉपी पेस्ट दिस API की in your project. And why do you need APK? Because we are trying to protect here from the DDoS attack and all, just for security purpose you need to put API key. We are not collecting any data or nothing else. Then there is method called detect backward. Like you first heard about like OK Google detection or Hey Alexa detection. Jab bhi aap OK Google bolte ho, Google sunta hai. To usse kind of detect backward hai. बैकवर्ड डिटेक्शन यहाँ पे ट्रू रख सकते हो अगर आपको बैकवर्ड सुनना है तो, आई मीन बैकवर्ड से आपको असिस्टेंट को जगाना है तो, अनटिल अनलेस आप ट्रू बैकवर्ड नहीं बोलोगे तब तक आपका असिस्टेंट चालू नहीं होगा। एंड आपका बैकवर्ड इज नथिंग बट योर बॉट नेम, जो भी आपका बॉट का नाम होगा वो ही बैकवर्ड होगा, मैं जार्विस बोलूंगा तो जार्विस चालू हो जाएगा, अदरवाइज चालू नहीं होगा। नेक्स्ट है बैकवर्ड डिटेक्शन मेथड क्या रखनी है आपको, बैकवर्ड डिटेक्शन मेथड अगेन either you can put voice input Google API or voice input deep speech streaming वाला API, दोनों में से कुछ भी put कर दो, दोनों ही voice के लिए responsible हैं, I recommend again you Google API का use कर लो। Then next thing is display intent, while running a Jarvis API कुछ intent print होते हैं, अगर आप उस intent को आप console पर print करवाना चाहते हो तो उसको true रहने दो, otherwise को आप intent को false कर सकते हो, ये nothing but it just like a information what kind of action Jarvis API is providing or whatever action it is doing. Next है Google Speech, अगर आप ऊपर use करते हो voice input Google API, you can pass language here.
हिंदी इंग्लिश वॉट एवर द लैंग्वेज सपोर्टेड बाय गूगल. सो सभी लैंग्वेज का कोड हमें पास कर सकते हो. उस कोड की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी किस तरह की लैंग्वेज ये गूगल सपोर्ट करता है, उसको जाके आप पुट कर सकते हो. तो वो लैंग्वेज बेसिकली गूगल समझेगा. फिलहाल इंटरनली इसमें गूगल ट्रांसलेशन का यूज़ नहीं किया गया है एंड कुछ ही तरह का कुछ ट्रांसलेशन नहीं है. तो आई वुड रिकमेंड यू टू ओनली यूज इंग्लिश लैंग्वेज फॉर नाउ. मे बी इन फ्यूचर अपडेट यू कैन ऑल्सो यूज डिफरेंट लैंग्वेजेस, बट फॉर टाइमिंग जस्ट यूज इंग्लिश. नेक्स्ट इज गूगल स्पीच रिकॉग्निशन की. गूगल स्पीच रिकॉग्निशन की इज नथिंग बट अगर आप गूगल की पेड सर्विस लेते हो स्पीच रिकॉग्निशन की, तो आपको जो की मिलती है वो की आप यहाँ पर रख सकते हो. बाय डिफॉल्ट ये की नन है, आप नन के साथ भी 60 मिनट फ्री में यूज कर सकते हो. नेक्स्ट इज गूगल स्पीच रिकॉग्निशन ड्यूरेशन लिसन. वेल आप जो भी कमांड दोगे कितने सेकंड के लिए माइक आपका टर्न ऑन होगा लैपटॉप, हर सेकंड में हर कितनी देर के लिए कमांड आपको सुनेगा. सो बाय डिफॉल्ट दिस इज 5 विच मीन 5 सेकंड के लिए सुनेगा. तो जो भी आप चाहो उसको आप सेकंड में पुट कर सकते हो यहाँ पर. सो नेक्स्ट इज कम्प्लीटली ऑप्शनल अगेन obj.register फीचर. रजिस्टर फीचर एक्सपेक्टिंग टू काइंड ऑफ आर्ग्यूमेंट, फीचर ऑब्जेक्ट एंड फीचर कमांड. फीचर ऑब्जेक्ट क्या होगा, जो भी आपका फंक्शन का नाम वो होगा, एंड फीचर कमांड होगा जो भी आप फंक्शन को फायर करना चाहोगे जिस कमांड से, वो कमांड का नाम होगा. यहाँ पे आप ओपन वेबसाइट लिख सकते हो, यहाँ पे आप ओपन वेबसाइट का कोड लिख सकते हो. दिस इज कम्प्लीटली ऑप्शनल, इसकी भी जरूरत नहीं है. ऊपर की 2 लाइन और नीचे की 2 लाइन से काम हो जाएगा, लिटरली 4 लाइन में आपके जर्विस एआई बन जाएगा. देन एट दी एंड यू नीड टू कॉल obj.start, ये आपका जर्विस एआई स्टार्ट हो जाएगा. एंड वंस इट स्टार्ट यू कैन लिटरली बेसिकली आस्क एवरीथिंग. यू कैन आस्क टाइम डेट और वॉट एवर यू वॉन्ट. सो गाइज आई वुड अगेन लाइक टू रिक्वेस्ट यू गाइज, यू कैन इफ यू वॉन्ट टू रियली हेल्प मी यू कैन ऑल्सो डोनेट सम अमाउंट. यू कैन इफ यू कॉन्ट डोनेट यू कैन सब्सक्राइब माई चैनल और यू कैन लाइक द वीडियो. इफ यू वॉन्ट यू कैन कमेंट डाउन ऑल योर डाउट्स एंड एवरी थिंग दैट विल ऑल्सो वन हेल्प मी टू इनहेंस एंड इम्प्रूव द जार्विस एआई. अपार्ट फ्रॉम दैट इफ यू आर कोडर काइंड ऑफ पर्सन आई वुड रियली रिकमेंड टू जॉइन दिस ओपन सोर्स प्रोजेक्ट एंड जॉइन म्यून गिटहब एंड यू कैन रेज यूर ओन PRs एंड आई विल अप्रूव दैट इफ आई फाइंड लाइक दैट इज अप्रोप्रिएट एंड एवरीथिंग इज वेल देन आई विल डेफिनेटली अप्रूव योर कोड एंड यू विल बी लाइक वन ऑफ द कॉन्ट्रीब्यूटर ऑफ जार्विस एआई इन फ्यूचर अपडेट. So guys, I guess that's it for this video. I hope you like it. Don't forget to subscribe and also hit the bell icon to get notified of all of future videos. This is the best sign out. Meet you soon in next video. Bye bye.